बोल किसने तुझे भैया? बोल, बोल। बीएन ओबराय। जा, कह देना, उसका पाप अभी बच्चा नहीं रहा, जवान हो गया है। जा। या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है, तेरा लाख लाख शुक्र है। रीता, रीता बेटे, जरा याद रखना, परसों मेयर साहब के यहाँ पार्टी है, हमें वहाँ चलना है। But Dad, there are no buts, darling. We have to go. Okay? Okay. जी मैं जरूर आऊँगा। साथ में अपनी माताजी को भी लाइएगा। जी हाँ, माँ को भी साथ लाऊँगा। Bye. मुझे कहाँ ले जा रहे हो बेटे? माँ, मेयर साहब अपनी बेटी के बर्थडे पर एक पार्टी दे रहे हैं। तुम्हें भी बुलाया है। मैं पार्टी में क्या करूँगी? चलकर तो देखो, इस बड़े शहर के बड़े बड़े लोग किस तरह तुम्हारे बेटे की चारों तरफ चक्कर लगाते हैं सिर्फ एक तस्वीर खिंचाने के लिए। अच्छा, चलोगी ना? वन टू थ्री फोर, वन टू Jimmy, welcome, my sweetheart. I'm so happy. Hello. Mr. Khanilwal, meri maa. Namaste, my maa. Mayor of Bombay. Aye. Jimmy, bastard. Usne mere fans chheen liye hain. Usne mera future chheen liya hai. I'll kill him. I'll kill him. Have courage, my son. Have courage. आइए। Come, Jimmy, come. Mr. Jimmy, आइए बहन जी, आइए। लेडीज एंड जेंटलमैन, मेरी बेटी डाली की 18वीं सालगिरह पर आप लोगों को एक तोहफा पेश करता हूं। एन इवनिंग विद योर फेवरेट स्टार मिस्टर जिमी, गिव हिम अ बिग हैंड। हाय जिमी। मिस्टर जिमी, आप रो रहे हैं? जी हाँ, आज मैं 18 साल के बाद रोया हूं, लेकिन ये आंसू और 18 साल पहले के आंसुओं में फर्क है। वो आंसू एक अनाथ लावारिस गरीब लड़के के थे, लेकिन आज का आंसू एक मशहूर दौलतमंद कलाकार के हैं। आज के शाम के मेहमानों में वो आदमी भी है जिसने मुझे रुलाया था, मेरे बचपन, मेरी मां का अपमान किया था। आज उसे देखकर दिल का घाव खुल गया है, इसलिए इस पार्टी में मैं सिर्फ रो सकता हूं, गा नहीं सकता। आज मैं अपनी दोनों माओं से अब लोगों की पहचान कराना चाहता हूं। एक मां ये देवी है जिनका नाम राधा है, 18 साल अपनी आंखों की चौखट पे बैठी मेरे भविष्य के किशन की प्रतीक्षा करती रही। मेरी आवाज में जो दर्द है वो इनके दिल से मेरे दिल तक आया है। और मेरी दूसरी मां इस शहर की सड़कों का जाल है जिसकी गोद में मेरा बचपन खेला है। उन पर कड़कती धूप में मैं नंगे पांव चला हूं, लेकिन इस सड़कों ने मुझे कभी यह सवाल नहीं किया है
कि लवर इस बेटे तू अपना गाना बंद कर। आज मैं बॉम्बे के मेयर के घर से बॉम्बे की उन माँ जैसी मेहरबान सड़कों को सलाम करता हूँ। डॉली खंडेलवाल, तुम्हारे 18वीं वर्षगांठ पर मैं अपने ये आंसू तुम्हें भेंट करता हूँ। मिस्टर जिमी, प्लीज कर दे केक फॉर मी, प्लीज। Any young girl can dream of. जिस दिन मैं दुनिया का सबसे बड़ा आदमी बन जाऊंगा ना, और हमारा वही बेदर्द शहर मुझे सम्मान देगा, उस दिन पार्टी में तुम्हारे हाथ से खाना खाऊंगा। अरे वाह, आज के जमाने में बेटा माँ के हाथ से खाना खा रहा है। डॉली, आज मैं अपनी माँ से क्या हुआ पुराना वादा पूरा कर रहा हूं। हेलो, मुझे नहीं मालूम था कि तुम वही हो। जी हाँ, मैं वही हूं। वो गिटार अब भी मेरे पास है। कौन सा गिटार? जिमी, जिमी, आपसे मिलो। मिस्टर पी एन ओबेरॉय, स्टॉन्च सपोर्टर ऑफ मॉडर्न म्यूजिक। हेलो मिस्टर जिमी। जिमी, I'm sorry मिस्टर मेयर, जो हाथ कल मेरी माँ के गाल पर थप्पड़ की तरह पड़ चुका है, उस हाथ को मैं अपने हाथ में नहीं ले सकता। घबराओ नहीं माँ, आज तुम किसी लावारिस बेटे की माँ नहीं हो, ना ही आदमी भरी महफिल में तुम्हारे गाल पर थप्पड़ मार सकता है, ना ही चोरी के इल्जाम में जेल भिजवा सकता है, क्योंकि मेरे पैसों ने आज शराफत और इज्जत दोनों खरीद ली है, और मैं आज इस शहर का बहुत शरीफ आदमी हूं। I'm sorry, Dolly, मैंने तुम्हारी पार्टी खराब कर दी। Say sorry to him, Mr. Obroy. Dolly? Daddy, तुमने इस इंसान को पार्टी में बुलाकर मेरी सारी पार्टी खराब करवा दी। Dolly! मैं इस आदमी की जान ले लूंगी, माफी मांगना वरना मैं तुम्हें छोड़ूंगी। थोड़ी देर, मत छोड़ मुझे। अरे, चलो, चलो। Sorry, Mr. Obroy. पागल लड़की। मैं इसको बदला लूंगी। चलो। साफ कर लीजिएगा। माँ, ये खुशी के आंसू है बेटे। मैंने ही तो तुझसे कहा था कि उस अपमान को भूल जा, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी था कि मैं उस अपमान को भूल चुकी थी। यही तो एक बोझ था मेरे दिल पर, आज तुमने वो बोझ भी हटा दिया है। अब मैं मर भी जाऊं ना तो खुशी से मरूंगी। माँ, इस शहर का कोई कर्ज नहीं है मुझ पर, और ना ही शहर पर मेरा कोई कर्ज है। जिमी, पी एन ओबेरॉय की ये बेइज्जती तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी, बहुत महंगी पड़ेगी। ऑटोग्राफ लेने आई हूँ। ऑटोग्राफ बुक कहाँ है? जब उस रात मेयर अंकल की पार्टी में मुझे मालूम हुआ कि तुम वही हो, तो बरसों पहले तुम्हें मेरे घर में लगे जख्म अपने दर के साथ महसूस होने लगे। मैं सो भी ना सकी। जख्म तो भर जाते।